नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोजाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। उपाय। सबसे पहले आपको काली मिर्च और अदरक को 1 कप पानी में उबाल लेना है। जब पानी आधा कप उपजे तो उन्हें पानी को छान कर पी लें और कुछ ही बात थोड़ा मात्रा में गुड़ का खा लें। इससे आपकी सर्दी जुकाम और आँखों की समस्या बहुत ही जल्दी दूर हो जाएंगी। और अगर आपको अंग्रेजी दवा का सह से लेना चाहते हैं तो डॉक्टर की सलाह से अनुसार आपका उपशम जैसी एंटीऑक्सीडेंट दवा खा सकते हैं। यह अभी आपके लिए फायदेमंद होता है।